ये है IAP का कंप्रेसर फैन फ्रीज, जो कि अभी ये चेंज हुआ है। बाकी इसका वैक्यूम किया जाएगा। वैक्यूम होने के बाद इसको बाद में अपलोड किया जाएगा। बाकी देख लीजिए कैसे कट हो रहा है। और इसमें कस्टमर का नहीं भी लगा होगा टाइम, तो 2 महीने से पेंडिंग में पड़ा हुआ था। बाकी देख लीजिए ये ऐसे कट होता है और ऐसे फंसा होता है। ये है सीरियल नंबर। और इसमें जैसे कि बता दूं कि सैमसंग का कंप्रेसर लगा हुआ था। बाकी और कोई दिक्कत नहीं है, इसमें थोड़ा बहुत होता रहता है। खोलो तो गाड़ी करे खोलो। ये है आपका सक्शन लाइन एंड डिस्चार्ज लाइन, ठीक है। और जब ये डन हो जाएगा तो आपको 2 दिन बाद इसका फिर से अपलोड कर दिया जाएगा।